काश एवं थंडा भली समस्या को केवल गोटे लवंग ठीक करिवो। बंधुगण बदलुवा ऋतु रे जदि आपण थंडा काश भली समस्या पई चिंतित तेबे आजिर एही रेमेडी निहाती थरे ट्राई करंतु। सेथि पई आपण 1 चमच महू नियंतु। एबे आपण सेतरे गोटे लवंग पकई दियंतु। एबे एही मिश्रणर प्रतिदिन सेवन करंतु। देखिबे थंडा काश एवं थ्रोट इन्फेक्शन भली समस्या रु आपनकु तुरंत आराम मिलिबो। एमिति प्रकार सहज एवं इफेक्टिव घरोई उपचार पई आम चैनल को निहाती सब्सक्राइब करंतु।